दोस्तों आपने कभी ना कभी छोटे नटों को खोलने के लिए या टीवी के रिमोट को खोलने के लिए कभी ना कभी चाकू का इस्तेमाल ज़रूर किया ही होगा। तो दोस्तों आज उसी प्रॉब्लम का सलूशन लेके मैं आया हूँ आपके पास, एक पॉकेट स्क्रू ड्राइवर, जिससे कि आप कभी भी किसी भी फ़ोन में लगे छोटे से छोटे नट से लेके छत में लगे पंखे में बड़े से बड़े नट को आसानी से खोल सकते हो। तो दोस्तों इसकी ग्रिप जो है एल्यूमिनियम की है और इसे कैरी करना बहुत ही आसान है और स्क्रू को होल्ड करने के लिए मैग्नेटिक टिप भी अवेलेबल है।